जैसे जैसे मैं बड़ा हो रहा हूँ मुझे प्राइवेसी की जरूरत है। एक लेकिन दिन मम्मा ने मेरी कोई प्राइवेसी रहने ही नहीं देनी है। मैं देनी जब खेलते सो सुनो रहा होता ए हूँ फटी कुछ देवे। काम कर रहा होता हूँ मम्मा मेरी वीडियो बनाने लग जाती हैं। एक तो जिंदगी में सुकून नहीं रहा, हर टाइम बेसुकून रहता हूँ। टेंशनें इतनी ज्यादा हो गई हैं, हर टाइम टेंशन में बैठा रहता हूँ, परेशान रहता हूँ। या अब बड़ा होता जा रहा हूँ, गुड़िया टेंशनें भी गुड़िया। बढ़ती जा रही हैं। 1001 टेंशन होती है मुझे, लेकिन मम्मा को समझ में ही नहीं आता। मम्मा को तेरे बस अपनी दिल वीडियो की पड़ी होती है, दिखता मेरी फीलिंग्स के बारे में मम्मा सोचती नहीं है। आप लोग जरा मम्मा को समझाए, मुझे थोड़ी सी स्पेस दिया करें, थोड़ी कुछ प्राइवेसी चाहिए मुझे, अब मैं बड़ा हो गया हूँ। করে না দুষ্ট।